Okay, so this is a palm print detection system and this is a palm print password protection. Now in this we have connected a camera at the bottom, which is a USB type, and it has internal light with it as well as a focusing facility. Then we have created one hole and this is a complete black box. Inside that structure we have used the hole, and this is our first password that your center finger should hit the hole to get the correct password. So that is the first level of password. Then we come to the code. Rest of the things are in the code. So in the code we have first CLC, close all, clear all, to clear all the previous data. Then we have a WID video input set. Now WIN video is the type of the camera, and that comma 1 is device number 1. Suppose you are running this program on a laptop, then you might have more than one device. So at that time you have to change it to from 1 to whatever your camera device actually connected to this palm print box. You just have to plug in a USB to connect this camera. Then we have a trigger infinity. That means whatever maximum rate at which your camera can operate, that we have to use set with. Now trigger repeat है infinite, मतलब जो भी आपका processor और camera का speed है, इस पे actual infinity नहीं होता, उस पे depend करता है. Then frame grab interval 5 means 5 millisecond बाद every frame capture होता है, which is better than your persistence of vision speed. Then video sources get select source, जो भी vid object आपने ऊपर create किया है, वही object आप video source की तरह use करोगे, और उसको tag दिया है. सेट टैग कॉल्ड पाम प्रिंट, तो पाम प्रिंट करके टैग आ जाएगा. फिर फिगर, मतलब आप जो भी वीडियो ले रहे हो इसको देखने के लिए, इफ यू डोंट वांट टू सी द वीडियो यू कैन जस्ट निगलेक्ट दिस. आई एम श्योर यू कैन कमेंट दिस सो दैट यू डोंट सी द पासवर्ड बीइंग टाइप व्हाइल रनिंग द प्रोग्राम. देन व्हाइल फ्रेम्स एक्वायर्ड इज लेस देन 10, सो यू आर एक्वायरिंग 10 फ्रेम्स, एंड आउट ऑफ विच गेट डेटा विथ कॉमा 2, get data from vid object, and comma 2 is the actual video, and inside that diff im, that is the second reference image we are taking. So data colon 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 3 for x, y and its gray level, or 3 colon for its r, y, b, and comma frame 1, so that's why comma 1. If you want to correct frame 2, you put comma 2, etc. Now I am sure will hold this. If you don't want to display your video, you just remove this command, end it, then you convert it, whatever image you are capturing is basically YCBCR, and you have to convert it into a RGB color space, so YCBCR to RGB, then you have to close the object, that's why we have used stop vid, then IMSHOW whatever you have captured, then you have taken a new image A where you have captured image is being copied just for a backup, then you have M and P is the size of the A, so whatever image size you have taken, aapke N, N or P mein aa jayega. P equal to 3 if it is color image, P equal to 1 if it is a black and white image. So red 255, utne dot star 1 se multiply kar liya, matlab 255 ka ek complete matrix bana liya, which is a red matrix. Blue equal to red 1, green equal to red 1, matlab wo pura 255 wala matrix copy kar liya dono mein. Then red colon colon comma 1 is A colon comma 1, मतलब आपका जो भी first color space है वो आपने red में copy कर लिया, because it is RBG. So second is blue, so blue colon colon comma 3 is equal to A of colon colon comma 3, and green 1 colon colon comma 2 equal to A colon colon comma 2. यहाँ पे आपने RGB color space में से आपकी image extract कर ली. Then you are converting your red color space to uint 8 red. So basic funda you are using is you are just making sure that your background is white. That means there is no red color in the background, and your palm print will always have slight shade of red. It cannot be, blood is always there and the skin color is always towards red. So it always has a red shade. We are using that property of our palm print. Then uint green and uint blue, तो सारे color space हम लोग ने uint में plot कर लिया है. Figure show red 1, figure show green 1 and figure show blue 1.
Now to process the images we need to convert it into format of double, क्योंकि यूएंड में जो सारे ऑपरेशन के बाद 255 पे राउंड ऑफ हो जाएगा, क्योंकि 8 बिट होगा वो, इसलिए डबल इज 2 raised to 32, सारे डी आर डी जी और डी बी उसको डबल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेता है। फिर डिफरेंट इमेज में ये है आपका बेसिक फंडामेंटल ऑपरेशन, वेयर यू आर मल्टीप्लाइंग योर डी आर ट्वाइस एंड सब्ट्रैक्टिंग डी जी एंड डी बी फ्रॉम इट, दैट मीन्स योर रेड कलर स्पेस इज मल्टीप्लाइड, सो इट्स बेसिकली रेड माइनस जी एंड रेड माइनस बी, दैट्स व्हाई टू टाइम्स रेड माइनस जी और बी। फिर उसको यू इन डेट में डिफरेंस इमेज करके शो कर दिया है। नाउ वी आर प्रोसेसिंग इट इन अ ब्लैक एंड व्हाइट डोमेन। सो फर्स्ट बी डब्ल्यू ऑफ आई, मतलब जितना भी आपका इमेज है उसको आई में स्टोर कर लिया, एक मैट्रिक्स लिया 1 1 1 1 1 1 1 1 1 और उसको फिल्टर कर लिया। दिस इज बेसिकली लो पास फिल्टरिंग टू रिमूव द नॉइज। देन आई एम टू बी डब्ल्यू, ये थ्रेशोल्डिंग का एक तरीका है जिसमें पर्सन टू पर्सन, अगर निग्रो पर्सन है तो आपको ऐसे 0.7 नंबर चेंज करना होता है, तो आई एम टू बी डब्ल्यू इसको ब्लैक एंड व्हाइट में कन्वर्ट कर देगा डिपेंडिंग अपॉन द फैक्टर यू आर यूजिंग सच एज 0.7 एक्सेट्रा। नेक्स्ट लाइन इज आई एम शो एक्स, देन यू हैव टू डिफाइन टू स्ट्रक्चरिंग एलिमेंट, स्ट्रक्चरिंग एलिमेंट 90 एंड स्ट्रक्चरिंग एलिमेंट 0, वेयर यू आर फाइंडिंग ऑल द स्ट्रक्चर सिमिलर टू लाइन विथ 3 पिक्सल्स एंड 90 पिक्सल्स। सो 90 डिग्री मीन्स हॉरिजॉन्टल लाइन्स एंड 0 डिग्री मीन्स वर्टिकल लाइन्स। सो ऑल द स्ट्रक्चरिंग एलिमेंट यू आर पासिंग विथ आई एम डायलेट कमांड। तो ये इमेज डायलेशन आप किसी भी स्टैंडर्ड बुक से समझ के लग सकते हो, व्हाट इज इमेज डायलेशन। देन यू हैव आई एम फिल, ये सारे मॉर्फोलॉजिकल ऑपरेशन है, डायलेशन, फिलिंग द इमेज एक्सेट्रा। तो उसमें आपने जो भी डायलेटेड इमेज किया उसको पास करो और उसको सारे होल्स से फिल कर दो, तो सारे ब्लैक होल्स फिल हो जाएंगे। देन यू आर जस्ट क्रॉपिंग द बैकग्राउंड, तो जो भी आपकी बैकग्राउंड है वो फिक्स्ड है, आपका पाम प्रिंट हमेशा टॉप के रीजन में रहेगा, यू आर नॉट बेंडिंग इट एट द टॉप, सो दैट्स वाई 1 to 100 ये पिक्सल हम लोग ने खुद मेजर करके डिसाइड किए, इसलिए ये हार्ड कोडेड पिक्सल है 1 to 100 और 30 to 135। इन केस ऑफ एनी डिस्क्रिपेंसी यू कैन चेंज दिस पिक्सल वैल्यूज। देन यू आर कन्वर्टिंग योर इमेज टू, नाउ ऑल दीज आर कमेंटेड ऑपरेशन। सो नाउ यू आर एक्चुअली स्केलेटनाइजिंग योर इमेज विद द इनफाइनाइट पॉसिबल इटरेशन, सो दैट्स वाई यू आर गेटिंग अ परफेक्ट स्केलेटन ऑफ योर हैंड, एंड देन यू आर जस्ट काउंटिंग द एम एंड एन साइज ऑफ द स्केलेटन, देन यू आर रनिंग फॉर कंप्लीट लाइन एट 65, सिमिलरली एट 75 एंड एट 85। तो ये पहला 65 है, ये अपना खुद का डिसीजन है। इफ़ यू आर गेटिंग टू मैनी रॉन्ग रिजल्ट यू कैन चेंज दिस लाइन नंबर टू 65 से आगे कुछ ले सकते हो। तो 65 वहाँ पे काउंट वन इक्वल टू काउंट 1+1 किया है, हर बार वाइट पिक्सल हिट करते हैं तो वो काउंट 1 से बढ़ जाता है। सिमिलरली यहाँ काउंट 2 इक्वल टू काउंट 2+1 किया है, एंड फाइनली काउंट 3 इक्वल टू काउंट 3+ किया है। नाउ द डिसीजन मेकिंग, तो यहाँ पे हम लोग ने खुद का एक पासवर्ड डिसाइड किया है जो कोई इस तरह से है। तो इस तरह का स्ट्रक्चर अगर हम लोग अंदर रखेंगे बॉक्स के, तो हम लोग को एक रेंज मिलता है, और वो रेंज है 25 to 39, 17 to 23 फॉर काउंट 2 एंड 16 to 23 फॉर काउंट 22, सॉरी काउंट 3। सो इफ़ ऑल दिस थ्री रीजन्स हिट देन वी से करेक्ट पासवर्ड, इफ़ योर थर्ड रीजन इज मिसिंग देन इट विल डिस्प्ले रॉन्ग पासवर्ड 3, मतलब रीजन 1, 2 करेक्ट है और थर्ड में आके फेल गया। ये लूप खत्म होने के बाद रॉन्ग पासवर्ड 2, दैट मीन्स रीजन 1 करेक्ट था लेकिन रीजन 2 में आके फेल हो गया, और यहाँ पे डिस्प्ले होगा रॉन्ग पासवर्ड 1 जिसमें आपका 65 वाला रीडिंग ही गलत गया। तो इस तरह से पूरा प्रोग्राम वर्क करेगा, एंड दैट्स इट। थैंक यू।